जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मिशन वर्दी विद सूरज में। तो यहाँ पर यूके ट्रिपल एस द्वारा एक नया यहाँ पर नोटिस आया हुआ है जो कि आपका कनिष्ठ सहायक यानी कि जूनियर असिस्टेंट से संबंधित है। तो यहाँ पर बताया गया है कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा जारी विज्ञापन संख्या 64 दिनांक 4 अक्टूबर 2024 के क्रम में विभिन्न विभागों के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक, डाटा एंट्री ऑपरेटर, स्वागती मेट, आवास निरीक्षक, कार्य पर्यवेक्षक, कंप्यूटर सहायक, सह स्वागतकर्ता, सर्वे लेखपाल के रिक्त पदों की लिखित परीक्षा दिनांक 19 जनवरी 2025 को एकल पाली में आयोजित की थी। तो 19 जनवरी को इसका आपका रिटन एग्ज़ाम था। तो इसके बाद जो है इसका जो टाइपिंग टेस्ट जो होने वाला है उसका लिए इसका रिज़ल्ट जो है वो 28 मार्च को घोषित हुआ था। तो यहाँ पर आयोग के द्वारा बताया गया है कि उक्त औपबंधिक श्रेष्ठता सूची में सम्मिलित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त टंकड़ परीक्षा माह जुलाई 2025 में प्रस्तावित है। यानी कि जितने काबिल रिजल्ट में जितने कैंडिडेट्स का नाम आया था, तो आप लोगों का जो है वो आप जुलाई में आपका यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो अपनी टाइपिंग की तैयारी में लग जाइए। जुलाई मंथ में आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा, उसके बाद आपकी डीवी हो जाएगा और उसके बाद आपका फाइनल यहाँ पर रिज़ल्ट आ जाएगा। तो अपनी टाइपिंग को यहाँ पर स्ट्रॉन्ग कीजिए। तो मिलते हैं हम एक और नई वीडियो के साथ। फ़िलहाल के लिए इतना ही आज की वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय उत्तराखंड।